तो वो हुस्न जिसने ना जाने कितनों को दीवाना बनाया था, एक लड़की जो सबको पसंद थी, मेरा दिल भी उसी पर आया था। जब जब लहरती थी उसकी जुल्फे तो समझो रात हो जाती थी, जिस दिन दीदार हो जाए तो समझो नींद ही नहीं आती थी। उस खूबसूरती के ना जाने कितने परवाने थे, जिससे बात करने के सबके पास लाखों बहाने थे, जिसके झूठ भी सच्चे लगते थे, जिसके आगे सारे आशिक बच्चे लगते थे। आसमान में रोज चमकता सबसे चमकीला तारा था, वो खूबसूरती जिसके आगे नीलम भी बेचारा था। अंगड़ाई ली बादलों ने, हवाएं भी उस दिन महक गई। बात है ये ट्यूशन की, जब एक लड़की मेरे पास आकर बैठ गई और बस मेरे सुनसान से आसमान पर मुझे एक चांदनी नजर आई। रंग गोरा, चेहरे पे तिल, बड़े दिनों बाद एक लड़की पसंद आई। जैसे भटकते राही का बरसों बाद इकरार होता है, उसे देखकर लगा कि शायद हाँ, सच में पहली नज़र में भी प्यार होता है। वो नई नवेली आज ही आई, सबका ध्यान भटकाया था। पहली बार किसी लड़की से बात करने में दिल इतना घबराया था, पर दो दिन बाद जब बात हुई तो खुशी का ठिकाना नहीं रहा। मानो अब छुट्टी करने का कोई बहाना ही नहीं रहा। कल तक जो नादान थे अब वो मन लगा कर पढ़ते थे, सिर्फ उसकी वजह से बच्चे ट्यूशन की छुट्टी ही नहीं करते थे। थोड़ा थोड़ा करते करते फिर बेशुमार हो गया, अनजान से दोस्त, फिर दोस्ती से प्यार हो गया। मोहब्बत अब सर पे चढ़ने लगी थी, हम दोनों के बीच करीबी बढ़ने लगी थी। दिल के दरवाजों पे उसका नाम हो गया था, अब रोज 6 बजे मिलना हमारा आम हो गया था। जिंदगी से खिलवाड़ बहुत अच्छी तरह कर रहे थे, दोनों एक दूसरे पे पूरा पूरा विश्वास कर रहे थे। और बस कह दिया कि सुनना, आज तक इस दिल को कोई इतना पसंद नहीं आया है, कोई अप्सरा हो तुम जो तुमने पल भर में पागल बनाया है। कैसे कहूँ कहीं तुम इन रगों में नफरत के गम ना भर दो, डर लगता है कहने में कहीं तुम ना ना कर दो। लेकिन फिर भी दिल को रोक पाना आसान ना हुआ, आज तक मैं इतना किसी उलझन में परेशान ना हुआ। पर जो है वो बता रहा हूँ, जवाब सोच समझ कर देना, पसंद हो तुम बहुत ज़्यादा, जवाब हाँ हो तो नजरें झुका लेना। और बस सुंदर शायरी जैसी, जिस पर सजी हो गजलें, चेहरे पे मुस्कुराहट और झुक गई नजरें। और उस दिन तो मानो खुशी का ठिकाना नहीं रहा, बस नजरें झुकाकर उसने न जाने कितना कुछ कहा। अब दोनों एक दूसरे के बहुत करीब आने लगे, रात रात भर जगकर एक नया सपना सजाने लगे। कहने लगी मैं तेरी दीवानी हूँ, तू मेरा परवाना है, बचकर इस दुनिया से इस रिश्ते को शादी तक लेकर जाना है। रोज नए वादे होते थे, रोज नई कस्में, एक दूसरे को खुश रखने की निभाते थे वो रस्में। कोई पूछे तुम एक दूसरे के क्या हो तो दोस्त बता देते थे, पर अब सब जान चुके थे तो वो थोड़ा शर्मा देते थे। रोज घर से ट्यूशन तक का सफर 7 तय होता था, ठीक 5:30 बजे वो गली के बाहर खड़ा होता था। कभी वो तोहफे देती थी तो कभी ये कुछ देता था, दोनों एक दूसरे को अपना सब कुछ मान चुके थे, सुबह से बस उसी का नाम लेता था। बात करते करते 12 बजे तक वो सो जाती थी, अंधेरे वाली गली में उनकी किस भी हो जाती थी। अब दोनों मन लगाकर पढ़ते थे, सबको शक होने लगा था क्योंकि छुट्टी भी साथ करते थे। रोज दिल मिलने के लिए बेकरार होता था, जिस दिन वो नहीं आती थी तो उस दिन वो भी कहीं बाहर होता था। रिश्ता बड़ा खूबसूरत था, हर लम्हा बड़ा हसीन था, पसंद थी जो सबकी वो इंसान मेरे करीब था। दोनों को साथ देखकर कुछ लोग थोड़ा जल जाते थे, पर फिर भी एक दूसरे की तस्वीर को नजर का टीका लगाते थे। रात के सितारों में उसकी तस्वीर चमकती थी, जब भी आईने में देखता था तो वो भी साथ दिखती थी। किताब के बीच पन्नों में उसकी परछाई आ जाती थी, कभी कभी सड़क पे चलती लड़कियों में वो ही नजर आ जाती थी, कभी कभी ख्वाबों में दुल्हन की तरह अपना श्रृंगार करती थी। घबरा जाता था मन जब वो रिप्लाई थोड़ा लेट करती थी, पूछता था सुनना हमेशा साथ निभाएगी, कहती थी क्यों घबराता है, एक दिन हमारी भी शादी हो जाएगी। सपने थे आंखों में, ना जाने कितनी बातें सोची, एक कदम और बढ़ाया जब बात घर तक जा पहुंची। सूट में आना तुम और मैं कुर्ते में, जाने से पहले सब समझाया, एक अच्छा दोस्त कहकर दोनों ने घर पे एक दूसरे को मिलवाया। तो पता चल गया रात रात भर किससे बातें करती है, पर कोई नहीं, अच्छा है लड़का और लड़की भी बहुत अच्छी है। सबको शक तो होता था पर उन्हें भी अब मंजूर होने लगा, दोनों फिक्र ही इतनी करते थे एक दूसरे की, घर वालों को भी उन पर गुरूर होने लगा। वक्त गुजरता गया और दरमियान नज़दीकियाँ बढ़ती गई, मोहब्बत बेहिसाब थी, पागलों की तरह सर पे चढ़ती गई। पर एक बार ये हवाएं सर्द लेकर आई थी, महक अजीब सी थोड़ा दर्द लेकर आई थी। ये बारिश वो थी जो ठंड से पहले आती है, अनजान था कुछ बातों से कि आखिर हसीना क्या चाहती है। चला गया घर तो नजरें फ़ोन पर पड़ गई थी, देखा यहाँ वहाँ तो बस वॉशरूम तक ही गई थी। उसको मुझसे छीन ले खुदा को भी इतना हक नहीं था, कसम से उस पे रद्दी भर शक नहीं था। पर कहते हैं ना, जिसे तिजोरी की चाबी दो वही सब छीन कर ले जाता है, जिसे सबसे ज़्यादा दुख बताए हो वही सबसे ज़्यादा दुख दे जाता है। और वहाँ उसे उसकी एक फेक आईडी मिली, जल्दी से उसने उसका पासवर्ड चेंज करके वहीं पे रख दिया। अब उस पल तो सब पहले जैसा था, पर न जाने किस्मत का अगला दाव कैसा था। और जब घर आया तो अपने कपकपाते हाथों से उसे देखा तो उसके दिल के टुकड़े टुकड़े करके उनके साथ खेल रही थी अपनी कुछ ऐसी वैसी तस्वीरें, किसी गैर को भेज रही थी। आज से पहले उसे कोई शिकायत नहीं थी, पर कुछ ऐसी तस्वीरें वहां थी जो देखने लायक नहीं थी, तस्वीरें ऐसी जो देखी ही ना जाए,
बातें ऐसी जो बया ही ना कर पाए। पहले लगा कि शायद मेरी आंखों ने कोई धोखा खाया है, मेरी जान ऐसा नहीं कर सकती, आखिर उसने मेरे साथ हर सपना सजाया है। जो मेरे अलावा किसी को देखती तक नहीं, वो कैसे किसी और की हो जाएगी। मुझे विश्वास है मेरी जान पे, वो ऐसा करने के बारे में सोच भी नहीं पाएगी। पर सब कुछ सामने था तो नजरें कैसे न रोती, आंखों देखी बात सच कैसे ना होती। टूटे दिल को हमेशा के लिए सोना हो, पर जो था सच था विश्वास हो ना हो। कैसी थी जिंदगी जो पल भर में बेकदर हो गई, पल दो पल में उसे खुद से नफरत हो गई। घिन आने लगी ये सोचकर कि वफाओं के बदले मुझे ये दिया। ये वही लड़की है जिसके लिए मैं पूरी दुनिया से लड़ लिया। मेरे दिमाग में लोग हंस रहे थे मुझ पर, कह रहे थे हमने तो पहले ही समझाया था, क्या मुंह लेकर जाऊंगा मैं उनके पास जिनसे मैं सिर्फ इसके लिए लड़कर आया था। तकदीर लिखने वाला बुरी तरह से मुझसे रूठ गया, पल दो पल में मेरा सबसे खूबसूरत सपना टूट गया। ये नजरें ये ताबीज ये कस्में अब कुछ ना कर पाएंगी, जो होना था हो गया, आंखों देखा हाल बदल ना पाएंगे। कैसे आंधी थी ये जिसने सब कुछ उजाड़ दिया था, पल दो पल में सब कुछ बिगाड़ दिया था। अब मुनाफिज हुआ कि रात में दरअसल वो सो जाती नहीं है, क्या जवाब दूंगा घर वालों को जब वो पूछेंगे कि तेरी दोस्त आती ही नहीं। पूरी रात तक यहाँ पे अपने आंसुओं से अपनी दास्तान लिखता रहा, आंख बंद करता तो उसी का चेहरा आगे दिखता रहा। हर वक्त वो तस्वीरें नजरों के आगे आ जाती थी, पूछता भी तो किस मुंह से, आखिर वो झूठी इतनी सफाई से बोल जाती थी। जिसके होने से गुरूर था उसी ने आके शर्मिंदा कर दी थी, ये मुस्कान ये रिश्ता ये प्यार सबकी ऐसी तैसी कर दी थी। हवाएं चुप रहकर शोर मचा रही थी, अंधेरे में हर तरफ बस वो ही नजर आ रही थी। दिल की क्या सुन था जुबां पे ताला लगा रहा, मौके की तलाश में वो अनजान बना रहा, न खाए न पिए बस उन्हीं तस्वीरों की वजह से खुद को जलाता रहा, एक ही बात सोच सोच कर सर का दर्द बढ़ाता रहा। पर तीसरे दिन जब पास आई तो खुद को रोक ना पाया, रोते रोते सब सच सच बताया, कहा कि वाह रे तेरी मोहब्बत तू न जाने कितनों में बांटती है, कितना मासूम था मैं जो सोचता था तुझे अच्छे से जानता हूँ, पर तू तो बस दौलत में मुंह मारती है। और अचानक घबराकर चिल्लाने लगी, तेरी सोच ही ऐसी है कहकर हजारों बहाने बनाने लगी, कभी कहती वो मैं नहीं, कभी कहती बस मजाक किया है, पर कुछ देर बाद कबूल लिया, हाँ धोखा दिया है। समझ गई थी अब कोई सफाई काम नहीं आ पाएगी, शक नहीं यकीन था तो झूठ भी कितना बोल पाएगी, सोचा जिस्म की तलब से भुला देगी इस बात को, सुनो जो हुआ सो हुआ, पास आओ और भुला दो उस रात को। भोली थी या चालाक पर नादान बड़ी थी, वफा के गहने को जिस्म से खरीदने चली थी, चली थी मेरी मोहब्बत का मजाक बनाने सरेआम, कर लिए थे बेशरम होने के सारे इंतजाम, पलटते ही बेली हाजी का ताज पहन लिया, जख्म अभी ताज़ा था ऊपर से उसमें और नमक भर दिया, नाम मोहब्बत का था तो गाली भी किस मुँह से देता, जिसके आंसू नहीं गिरने देता था उससे बदला भी लेता तो कैसे लेता, जिसे खुदा माना था उसी ने खुदाई कर दी थी, समुंदर जैसी आंखों में रेत भर दी थी। समझ ही नहीं आया कि आखिर किससे दिल लगाया था, ये वही है जिसने शादी तक का सपना सजाया था, आंख खुली तो देखा सब रेगिस्तान सा वीरान था, छोड़ गया वो मुसाफिर बीच रास्ते में जो कभी मेरी जान था, जो जैसा करता है उसके साथ भी वैसा ही होता है, कहते हैं किन्नरों से भी बुरी बद्दुआ उसकी लगती है जिसका दिल टूटा होता है, और बस जिसे अपनाया था उसने भी इसके साथ वैसा ही किया, लात मारी बीच बाजार में जैसे के साथ तैसा किया, और फिर रोती रोती आई मेरे पास तो मन किया फिर से अपना लूँ, आखिर मोहब्बत थी मेरी जो हुआ सो उसे फिर से भुला दूँ, पर हाथ बढ़ाया तो दिल ने खुद को रोका कैसे, कुछ ऐसी यादें कि पीछे से मानो किसी ने टोका जैसे, फिर याद दिलाई सारी बातें कैसे बेहया सा दिल तोड़ा था, रोया था मैं गिड़ गिड़ा कर, थूक कर मुझे छोड़ा था, बस जोड़ लिया हाथ समझा दिया दिल को, बदल लिया रास्ता भुला दिया मंजिल को, मोहब्बत तो बेतहाशा थी पर जो हुआ उसे भुला ना पाया, तुम्हें तुम्हारी दौलत मुबारक, इस बार उसे अपनाना।